નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો એક્ઝુટેકના ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ દસ વિષય હિન્દીમાં પ્રકરણ નંબર બાર એક નહીં શરૂઆત તો આજે આપણે પ્રકરણ બારના સ્વાધ્યાયના તમામ પ્રશ્નોના જવાબ મેળવીશું सौ पेला से प्रश्न नंबर एक जेनी सूचना है कि निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए जेमा सवाल नंबर एक परमाणु में क्या नहीं होता है विकल्प अ अणु ब इलेक्ट्रॉन क प्रोटोन ड न्यूट्रॉन तो यह जवाब थे अणु त्यार पी सवाल नंबर बे माधवन कौन थे अ साहित्यकार ब राजनेता क वैज्ञानिक ड अभिनेता तो एन जवाब क वैज्ञानिक नंबर त्रन प्रोफेसर रामेश का ड्रीम प्रोजेक्ट क्या था अ दवाइया बनाना ब कैंसर का टीका ढूंढना क मानव प्रक्षेपण यंत्र बनाना ड कृत्रिम मनुष्य बनाना तो यह जवाब था क मानव प्रक्षेपण यंत्र बनाना प्रश्न नंबर बे जो सूचना निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए जमा सवाल नंबर एक है एक नई शुरुआत के दोनों वैज्ञानिकों के नाम दीजिए तो जवाब एक नई शुरुआत के दोनों वैज्ञानिक के नाम है प्रोफेसर रामेश और प्रोफेसर माधवन सवाल नंबर बे मानव प्रक्षेपण यंत्र किसे कहते हैं तो इन जवाब जिस यंत्र के द्वारा किसी व्यक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान को भेजा जाए उसे मानव प्रक्षेपण यंत्र कहते हैं सवाल नंबर त्रन प्रोफेसर माधवन को पसीना क्यों आ गया जवाब एक चालू मानव प्रक्षेपण यंत्र से जुड़े पावर सप्लाई बॉक्स से धुआं उठा हुआ देखकर प्रोफेसर माधवन को पसीना आ गया त्यार प्रश्न नंबर त्र निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए जमा सवाल नंबर एक है प्रोफेसर रामेश के प्रयोग का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए जवाब में आप कि विज्ञान के, के सिद्धांत के अनुसार किसी वस्तु को उसके मूल तत्वों में विभक्त किया जा सकता है और उसे तरंगों के द्वारा किसी अन्य स्थान पर भेजा और उन तत्वों को जोड़कर वापस पाया जा सकता है प्रोफेसर रामेश के प्रयोग का उद्देश्य इसी सिद्धांत के अनुसार मानव शरीर को तरंगों के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना है त्यार सवाल नंबर बे परमाणु विघटन और संगठन के बारे में बताइए तो जवाब परमाणु का विघटन उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन प्रोटोन और न्यूट्रॉन को उससे अलग करके किया जा सकता है परमाणु का संगठन उसमें स्थित इलेक्ट्रॉन प्रोटोन और न्यूट्रॉन के समावेश से होता है त्यार पी सवाल नंबर त्रन अणु तथा परमाणु किसे कहते हैं तो जवाब में आप लिखी कि किसी वस्तु के छोटे से छोटे अंश या कण को अणु कहते हैं परमाणु किसी पदार्थ का सबसे छोटा वह अंश होता है जिसके और टुकड़े न हो सके अणु की रचना परमाणुओं से होती है तथा परमाणुओं को आकार मिलता है उसके अपने भीतर मौजूद इलेक्ट्रॉन प्रोटोन और न्यूट्रॉन के कारण त्यार प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक ऊर्जा के बारे में संक्षिप्त में बताइए जवाब कि ऊर्जा का अर्थ है कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कई प्रकार की होती है ऊर्जा की विशेषता यह है कि इसे हम उत्पन्न नहीं कर सकते इसी प्रकार ऊर्जा कभी नष्ट भी नहीं की जा सकती पर आवश्यकता अनुसार ऊर्जा को दूसरा रूप दिया जा सकता है यानी उसका स्वरूप परिवर्तित किया जा सकता है जैसे विद्युत ऊर्जा को आणविक ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है और आणविक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है त्यार सवाल नंबर त्यारंबर लेखक की दृष्टि से मनुष्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे भेजा जा सकता है तेना जवाब में आप लिखी सकी है विज्ञान के सिद्धांत के अनुसार किसी भी वस्तु को उसके मूल तत्वों में तोड़ा और उन मूल तत्वों को आपस में जोड़कर उसके मूल स्वरूप में प्राप्त किया जा सकता है लेखक की दृष्टि से मानव शरीर भी विभिन्न प्रकार के तत्वों से मिलकर बना है इसीलिए मानव शरीर को उसके मूल तत्वों में विभक्त कर उसे विशेष प्रकार की तरंगों में परिवर्तित करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जा सकता है और उसे मूल स्वरूप में प्राप्त भी किया जा सकता है सवाल नंबर तरह प्रोफेसर रमेश के साथ प्रोफेसर माधवन की पहली मुलाकात कब और कैसे हुई थी तेनो जवाब गर्मियों के दिन थे प्रोफेसर माधवन प्रोफेसर रामेश के जिगरी दोस्त आनंद मेहता का सिफारिशी पत्र लेकर पहली बार प्रोफेसर रामेश की लैब में उनसे मिलने आए थे तब प्रोफेसर रामेश ने अपने कंप्यूटर पर झुके हुए थे प्रोफेसर माधवन का परिचय जानने के बाद प्रोफेसर रामेश ने उन्हें सहर्ष अपने साथ काम करने की अनुमति दे दी थी इस प्रकार प्रोफेसर रामेश के साथ उसी समय प्रोफेसर माधवन की पहली बार मुलाकात हुई थी सवाल नंबर चार मानव प्रक्षेपण प्रयोग से संबंधित जानकारी दीजिए तो जवाब में आप लिखी सके मानव प्रक्षेपण प्रयोग प्रोफेसर रामेश की महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट था यह प्रोजेक्ट विज्ञान के इस सिद्धांत पर आधारित था कि किसी वस्तु को उसके मूल तत्वों में तोड़ा जा सकता है और उन्हें विशेष प्रकार की तरंगों में परिवर्तित कर एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जा सकता है इसी सिद्धांत के आधार पर प्रोफेसर रामेश ने मानव शरीर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का प्रक्षेपण प्रयोग किया था ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર ચાર સૂચના અનુસાર ઉત્તર દીજે જેમાં સૌથી પહેલું છે કે વિરોધી શબ્દ બનાવીએ જેમાં પહેલો શબ્દ સામાન્ય તો એનું વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ થશે અસામાન્ય બીજું શરૂઆત તો અંત અસંભવ તો સંભવ શક્તિશાળી તો શક્તિહીન આનંદ તો વિષાદ જટિલ તો એનું વિરુદ્ધાર્થી થશે સરળ ત્યાર પછી બીજું છે સૂચના કે ભાવવાચક સંજ્ઞા બનાવીએ જેમાં પહેલું માનવ તો એની ભાવવાચક સંજ્ઞા થશે માનવતા અપના તો અપનાપન બચ્ચા તો બચપન ત્યાર પછી ત્રીજી સૂચના છે કરતુવાચક સંજ્ઞા બનાવીએ જેમાં પહેલું છે વિજ્ઞાન તો એની કરતુવાચક સંજ્ઞા થશે વિજ્ઞાની ઇતિહાસ તો ઇતિહાસકાર વિશ્લેષણ તો વિશ્લેષક કમાન્ડ તો કમાન્ડર ચોથી સૂચના છે વિશેષણ બનાવીએ જેમાં પહેલું છે શરીર તો એનું વિશેષણ થશે શારીરિક બીજું ક્ષણ તો એનું વિશેષણ ક્ષણિક ત્રીજું આનંદ તો આનંદિત વાસ્તવ તો વાસ્તવિક થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો